एआरएस डिजिटल अलार्म घड़ी या टेबल क्लॉक में ऑटोमेटिक सेंसर, डेट डिस्प्ले और टेम्परेचर की जानकारी जैसे फीचर्स होते हैं, जो स्टूडेंट्स के लिए एक चॉइस होती है। एआरएस डिजिटल अलार्म घड़ी घर के विभिन्न उपयोग के लिए डिजाइन की गई है, जो एक पारंपरिक अलार्म घड़ी से अधिक सुविधा प्रदान करती है। इसमें स्वचालित सेंसर, तारीख और तापमान की सुविधाएं होती हैं, जो इसे किसी भी घर के सेटिंग में एक बहुउद्देशीय जोड़ने के रूप में काम आती है। ये टेबल वॉच आपके लिए बेस्ट है। खरीदने के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है।